मैंने पहले कभी गिव अवे नहीं किया। गिव अवे 10,000 रुपये होगा। गिव अवे के लिए लाजमी है कि आप सिर्फ सब्सक्राइब करो, ना वीडियो शेयर करो, ना लाइक करो, जस्ट सब्सक्रिप्शन। अच्छा जी, चलो समोसे तो खरबूजे भी लाना हमने। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम जी। कल वीडियो बनाई थी मैंने, लेकिन ना और थोड़ी सी ऑडियो का इशू हो गया था, और अगर वीडियो में ऑडियो अच्छी ना हो तो वीडियो का भी कोई फ़ायदा नहीं। अभी हम जाने वाले हैं, ठीक नहीं है, एक सूट लेना, मामू को पैसे देने हैं, आते हुए कुछ चीज़ें लेनी हैं खाने के लिए, रोज़े अफ्तारी की है बस। ये जनाब बहुत गंदा होया हुआ, ये चेक करो, ए बिट हुई जे इतने बिट सी, लेकिन वो ख़त्म हो गई। ये मैंने चेंज किया, अभी छोटा वाला लगवाया, पहले बड़ा वाला लगा हुआ था। थोड़ा बड़ा कोई नहीं था, इसी साइज़ का था, लेकिन उसकी आवाज़ और थी, इसकी आवाज़ और है। वो उत्ते तारा दे चिड़ियाँ बनिया ना उत्ते बिठा कर दिया ना। आज धुप शुप कोई नहीं है, तो कलर जो है ना बस ऐसे मध्यम से ही आएंगे। कलर ग्रेडिंग में भी कुछ नहीं किया जा सकता इतना खास इस मौसम में, क्योंकि रोशनी ज़्यादा नहीं होती। तो मुझे नहीं लगता पहले आपने इस बाइक पे इस एग्जॉस्ट की आवाज़ सुनी है। तो लो जी, स्टार्ट करते हैं इसको। ये है ना जो ये ऑडियो सिंक्रोनाइजेशन के लिए होता है। जब तक आप इसको रेस नहीं ना देते तब तक इसकी आवाज़ मध्यम ही रहती है, कोई इतनी ज़्यादा नहीं होती। ये हमारा डाकिया था, जनाब मोहतरम डाकिया साहब। चलो जी, बिस्मिल्लाह। अच्छा जी, आप लोग कहते हो कि मैं ना एक ही रोड पकड़ता हूँ, इधर से बाहर निकलूँगा कबाना की बैक साइड से और सीधा जीटी रोड पे। तो लाला मूसा में यार है ये एक रोड, तो क्या किया जा सकता, और मेरा काम भी उसी रोड पे ही होता है। तो बाद फिर निकलना इधर से तो सीधा उधर बाहर। और ना ये अभी मैंने रास्ता चेंज किया, अभी हम जा रहे हैं रेलवे रोड की तरफ। ये जनाब गली खराद वाली आने लगी है। ये खराद वाली गली आ गई, तार पा रहे हैं कोई नेट दी मेरे ख्याल नाल तार पा रहे हैं। हाँ भाई, किधर घूम रहे हो? और इस गली की ख़ास बात यह है कि यहाँ हमारे भट्ट साहब भी बैठते हैं, और यहाँ एक बड़ा सा ट्रांसफार्मर भी है। ये जनाब रेलवे रोड, ये पाकिस्तान मोबाइल्स। हाँ हाँ हाँ, आवाज़ तो बहुत ही चस्की है ना, बड़ा स्वाद कराती है आवाज़। भाई साइड पे करो, साइड पे करो भाई, भाई साइड पे करो, नहीं तो साइड पे करो, नहीं तो शुरता आ जाएगा। आयो आयो, मैं आपको सेंड कर दूंगा भाईजान। आप बाहर LCD लगा के घर के लगाना। देखिया 150 रुपये की किलो हो गई है ना। कल मैं वीडियो बनाई गली बाबा खलोते से, उन्होंने आख्या किन्ने दी किलो, कहता 200 रुपये की किलो। मैं हैं सारी गिरे 150 की चाह रही है, तू 200 की क्यों दे रहा? तो गुस्सा कर गया, कहता सानू लभदी 200 की है, तुम 150 की कितों लै दी है? हूँ 150 की कौन बेचता पा? ओए होए होए, फुल किते अगलिया ने क्या डब्बा। मैं कितों जावां, मैं कितों जावां, मैं इत्थों जावां, मैं इत्थों जावां। इस रोड पे ना मैं इसलिए नहीं आता, यहाँ पे हमेशा ही रश होता, इधर हमेशा ही रश होता है।
जीटी रोड का ये है कि जीटी रोड पे आ जाओ तो बस पाँचवा गियर पक्का है आपका। फिर पाँचवें गियर में ही रहना है आपने, जिधर भी लंबा सफ़र करना है पाँचवें गियर में ही करना है, मज़ा नहीं आता फिर। मैं ये है कि थोड़ा आस्ता कर लेता हूँ। अभी आस्ता हो गया, अभी हम ये गियर ड्रॉप करेंगे और फिर नसा लेंगे। बुरका तो बिल्कुल नहीं ना सामना, मेकअप कर लेना है, बुरका नहीं सामना। अच्छा, मुझे तो बड़ी मज़ेदार आवाज़ लगी है। थोड़ी सी ऊंची है पहले एग्जॉस्ट से। पहले वाले की आवाज़ ना थोड़ी सी ना एयरी आवाज़ थी, थोड़ी हवादार आवाज़ थी। कैसे समझाऊँ आपको, इतनी लाउड नहीं थी लेकिन ना उसकी आवाज़ थी। ये जनाब ठीकरियाँ स्कूल इधर बन रहा है ओवर ब्रिज, क्योंकि बच्चे बाहर आते हैं तो अमूमन जो है ना बच्चों का फिर पता है आपको जीटी रोड है ये, तो अच्छा अच्छी चीज़ है, बनना चाहिए। अभी हम इधर से लेंगे यू टर्न और यू टर्न के बाद हम जाएंगे मामू की दुकान पे। अच्छा, मामू मेरा ना टेलर है, और जो लाला मूसा से वीडियोस देख रहे हैं ना, लाला मूसा और गिरदोनवा के इलाकों से, तो रिकमेंडेशन है कि मामू से सिलाओ। वो कासिम नाम है उनका, शाहजहानिया दुकान है उनकी। कमाल यार सिलाई। मुझे ना दर्जी की किसी की सिलाई पसंद नहीं आती, लेकिन बड़ी मज़ेदार सिलाई जो है ना करता है मामू। कपड़े बड़े मज़ेदार सीता है, साइजिंग मज़ेदार यार, कमाल। मुझे पसंद आता है इसका ना कपड़े सिले हुए मामू के। इधर भी बड़ी ज़्यादा आबादी हो गई है। पहले आंदा होंदा सी तला ते बिल्कुल उजाड़ बियाबान है थे, एक दुकान होंदी सी आली पास। देखो अभी प्लाजा, अभी बन चला प्लाजा। प्लाजा तो नहीं बना लगे, ब्लॉकों नाल बनाया सारा फ्रेम, उन्होंने उत्ते का फ्रेम बनाया नहीं, तो पता नहीं, देखने की बनता की नहीं। आजकल ना कीड़े बड़े ज़्यादा हुए हुए हैं, तो कोई पता नहीं चलता, मुंह में जा रहा है, नाक में जा रहा है, कान में जा रही हैं। अस्सलाम वालेकुम मामू, कैसे हो? ठीक हो? मैं ਤੁਹਾਡੀ ਨਾ ਉਹਨੇ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਕਰਦਾ ਆਗਾ। मैं कह रहा ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਦਰਜੀਆਂ ਦੀ ਸਿਲਾਈ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਆਉਂਦੀ, ਵੈਦ ਮਾਮੂ ਦੀ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੈ ਤੇ ਮਾਮੂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫੜ ਲਿਆ ਆ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਨਾਨੇ ਰੰਦਾ ਸੂਟ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਅੱਛਾ, ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ। ਕੈਂਚੀ ਬੜੀ ਵਾਲ ਰੱਖੀ ਜੇ ਮਾਮੂ। ਇਹ ਕੈਂਚੀ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਲੱਭਦੀ ਹੋਣੀ ਹੈ? ਕੀ ਹੋਇਆ? मेरा टुक्का लग जाता है। 3 साल पहले, 4 साल पहले नहीं से लगा है, वो 2100 शतूतां दा सुनाओ, शतूत कदों लगने ने? लगे हुए पीले ने ना, हरे हरे ने, ये काले नहीं होए।
अभी घर वापस चले हैं। यार आपको ना इधर से व्यू नहीं आ रहा होगा, तो आपको व्यू आएगा ऐसे, ठीक है। अभी आ रहा है, अभी मीटर चेक करो, अभी मीटर आपको नज़र आ रहा है, सही हो गया जी। मेरा पूरा दिल था कि मैं ना उर्दू में वीडियोस नहीं बनाऊँ, क्योंकि ये लिमिटेड टू पाकिस्तान इंडिया। मैं वीडियो बनाऊँ तो मेरा दिल होता है कि ना, लेकिन फिर क्या, छोटा सा 8,000 सब्सक्राइबर नहीं यार, मैं सोचा रखना मैं जी 8 मिलियन सब्सक्राइबर्स ने यार, कोई नहीं, आप लोग सपोर्ट करो तो 8 मिलियन भी हो जाएंगे। बाकी मैं ना एक बात बताना चाह रहा हूँ आपको, मैंने पहले कभी गिव अवे नहीं किया। गिव अवे 10,000 रुपये होगा। गिव अवे के लिए लाजमी है कि आप सिर्फ सब्सक्राइब करो, ना वीडियो शेयर करो, ना लाइक करो, जस्ट सब्सक्रिप्शन। सही है जी। जी ये हमारा रूट है जी। घर से निकलो जीटी रोड पे, जीटी रोड से आपने गुजरात साइड पे जाना है तो गुजरात साइड, खरियाँ साइड जाना है खरियाँ साइड, तो उधर से फिर वापस यही रोड। शॉर्टकट। ओह अच्छा, एक बड़ी मज़ेदार बात ज़हन में आई। अभी रेलवे रोड से मैं निकला हूँ ना, तो रेलवे रोड से अगर आप लेफ़्ट साइड पे जाओ ना, जिस साइड पे भी मैं आया हूँ, तो ये साइड जाती है इस्लामाबाद साइड पे। बैठी बिल्कुल सीधा, आप आंखें बंद करके गाड़ी चलाई रखो, आप इस्लामाबाद जा बचोगे। तो जैसे जैसे आप इस साइड पे नॉर्थ साइड पे जाओगे ना, इलाके साफ़ होते जाएंगे, मौसम ठंडा होता जाएगा, आबो-हवा कदरे साफ़ होती जाएगी। कुछ शहर हैं जिनकी आबो-हवा थोड़ी ज़्यादा गंदी हो जाती है, मसलन पिंडी बहुत ज़्यादा आबादी है, लेकिन फिर भी कंपैरेटिवली अगर आपने 2 घंटे का सफ़र करके पिंडी जाना है, पिंडी की आबो-हवा कंपैरेटिवली अगर लाहौर से कंपैरिजन करें तो ओह। और अगर आप जाओगे ना गुजरात साइड पे, साउथ साइड पे, तो जैसे जैसे आप गुजरात क्रॉस करोगे, गुजरात जाओगे तो आपको गर्मी का एहसास होगा, गुजरात से आगे जाओगे तो आपको गर्मी के अब्बे का एहसास होगा। गुजरांवाला क्रॉस करो ना, गुजरात से लाहौर जाते हुए गुजरांवाला क्रॉस करो तो आपके उस जिस्म के हिस्से में कालख जम जाती है ना, कि आप इमेजिन नहीं कर सकते। हो जाती है खोरी, हो जाती है बहुत ही जल्दी, यानू दारी खोरी हो जाती है धूड़ नाल। अच्छा समोसे लेके जाने ने, लेकिन ये बहुत टाइम है, सो अभी हम वापस चलते हैं। खुशबू रोड तक जा रही है, खुशबू रोड तक जा रही है। भाई आराम से, मेरे ना हेलमेट में कीड़ा बढ़ गया मैंने लगता। तो जी बाय बाय, मिलते हैं फिर कल इंशाल्लाह। कोशिश करूँगा दोबारा वीडियो बनाऊँ, वीडियोस कंसिस्टेंटली बनाऊँ, लेकिन बनती नहीं है यार, क्या करें बंदा, बर्फ पानी दे रहे हैं।
है।